الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرتجد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وقال تعالى كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رحمة العالم صلى الله عليه وآله وسلم کی نبوت کی سچائی کی سینکڑوں ہزاروں لاکھوں بلکہ بے شمار دلیلوں میں سے ایک آپ کے وہ ارشادات بھی ہیں جن میں آپ نے آگے آنے والے زمانے کے اندر کیا کیا ہوگا اس سے اپنی امت کو ازراہ شفقت و محبت باخبر کیا تھا. آپ کوئی نجومی نہیں تھے کہ ستاروں کو دیکھ کر آپ مستقبل کے بارے میں کچھ بتاتے. آپ اللہ کے رسول تھے اور اللہ تعالیٰ آپ کے پاس چونکہ آپ کی امت قیامت تک کے لیے تھی تو قیامت تک کیا کیا حالات پیش آئیں گے, کیا کیا خطرے اور چیلنجز درپیش ہوں گے, اس کے بارے میں بہت کھول کھول کر بڑے واضح لفظوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو اور اپنی امت کو بالکل آگاہ فرما دیا. اب اگر ہم بے خبر ہیں تو اس میں اللہ کے رسول کا تو کوئی قصور نہیں, یہ تو ہماری محرومی ہے, ہماری غفلت ہے, ہماری جہالت ہے اور دنیا کی محبت بلکہ اس کی پرستش اور پوجا میں ہمارا دن رات لگا رہنا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں بالکل ضروری باتیں بھی نہیں معلوم ہیں. ہم سورہ قل ھو اللہ احد اٹک اٹک کے پڑھنے لگتے ہیں تو سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم تو بالکل مکمل مسلمان ہیں. اتنی ناقدری ہے یہ اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اتنی سخت ناقدری ہے کہ جس کی مذمت کے لیے, جس کے خطرناک ترین گناہ ہونے کے لیے کم سے کم میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں. اللہ کے رسول نے اپنے بعد آنے والے جو حادثے اور واقعات ہوں گے, خود ان کی امت کن مرحلوں سے گزرے گی, کن گمراہیوں میں پھنسے گی, کن خطروں میں گھرے گی, اس سب کے بارے میں آپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی, سب کچھ آپ نے بتایا. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو نیک اعمال کے کرنے میں ٹال مٹول مت کرو, سستی اور کاہلی مت کرو, بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم, ایسے بھیانک فتنے آنے والے ہیں کہ جو اندھیری تاریک رات کی طرح تم کو اندھیروں میں مبتلا کر دیں گے.
इससे पहले कि वो दौर आए, वो ज़माना आए, वो फितने आए, वो हालात आए, तुम अपने को ईमान और अमाल के लिहाज से इतने मजबूत कर लेना कि वो फितने तुम्हें गुमराह न कर सकें, तुम्हें मुतासिर न कर सकें। जैसे कोई वबा आने वाली होती है तो पहले से ज़िम्मेदार हुकूमतें अपने शहरियों को बताती हैं कि ये वबा आने वाली है, अपने प्रोटेक्शन के लिए, अपने बचाव के लिए ये करो। उससे ज़्यादा शफ़क़त, मोहब्बत और एहसास ज़िम्मेदारी के साथ रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको और अपनी पूरी उम्मत को आने वाले हालात से बाखबर किया और उसमें फ़रमाया कि देखो अपने ईमान और अमाल को मज़बूत कर लो इससे पहले कि वो दौर आए जब क्या होगा, يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا। वो दौर आएगा, सही मुस्लिम की रिवायत के अल्फाज हैं कि बादरु बिल अमाल फितनन कक़ता اللیل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا। ऐसे हालात आएंगे तुम पर कि आदमी सुबह को अच्छा भला ईमान वाला होगा लेकिन शाम होते होते वो काफिर हो जाएगा, और ऐसे हालात आएंगे और ऐसा ज़माना आएगा कि शाम को वो मोमिन होगा और सुबह होते होते वो काफिर हो जाएगा। कुछ दरमियान का लफ्ज़ नहीं बोला अल्लाह के रसूल ने, ये नहीं कहा कि उसका ईमान कमज़ोर हो जाएगा, ये नहीं कहा कि वो दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला हो जाएगा, ये नहीं कहा कि वो कुछ गुनाह करने लगेगा, वो फिल्में देखने लगेगा, वो फोश तस्वीरें देखने लगेगा, नहीं। फरमाया सुबह मोमिन होगा और शाम होते होते वो काफिर हो जाएगा, और शाम को मोमिन होगा और सुबह होते होते वो काफिर हो जाएगा। आप ज़रा सोचिए, मुझे बताइए कि क्या ये वो ज़माना नहीं आ गया? क्यों भाई, क्या ख्याल है आपका? क्या अभी और 50 साल 60 साल 100 साल गफलत की नींद सोने की गुंजाइश है? क्या हम नहीं देख रहे? आपको शायद खबर ना हो, 8 लाख मुसलमान लड़कियां हमारे मुल्क में मुर्तद हो चुकी हैं। सब लोग हमारी आपकी तरह गाफिल नहीं हैं, कुछ हैं जिनके दिल में ईमान की चिंगारी है, उन्होंने पिछले 1 साल में एक मेहनत की है और उस मेहनत में अल्लाह का शुक्र है इस गुनहगार बंदे का मशवरा शामिल था कि भाई सही तादाद मालूम करने का क्या तरीक़ा है। सही तादाद मालूम करने का सिर्फ एक तरीक़ा है जो मुझे सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर वकील ने बताया कि आप हर ज़िले के अंदर जो मैरिज रजिस्ट्रेशन कोर्ट हैं उनमें आप पता लगवाइए, किसी को भेजिए, क्योंकि जो लड़की और लड़का गैर मज़हब में शादी करने जाता है या सिविल मैरिज करता है उसको वहाँ पर पहले से एप्लीकेशन लगानी पड़ती है और उस एप्लीकेशन के बाद वो कोर्ट यकीनी तौर पर उसके नाम बोर्ड पर डिस्प्ले कर देते हैं और 1 महीना की मोहलत होती है कि किसी को कोई ऑब्जेक्शन करना हो तो वह आ जाए। बोर्ड पर लड़के का नाम भी होता है, लड़की का नाम भी होता है। उस पूरे मुल्क के कोर्ट्स के बोर्ड की जो टोटल किया गया है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि 8 लाख मुसलमानों की लड़कियाँ मुर्तद होकर हिंदुओं के साथ जा चुकी हैं। खुदा जाने कब होश आएगा, खुदा जाने कब तक हम जुमे की नमाज़ पढ़कर अपने को अल्लाह के वली समझते रहेंगे। और ये सिर्फ लड़कियों की तादाद बता रहा हूँ मैं। क्या कह रहे हैं अल्लाह के रसूल? हमें यकीन है कि वो रसूल थे कि हमको शक है कि वो रसूल थे? रसूलुल्लाह मौसम के हालात बता रहे हैं कि कल को बारिश होगी और परसों को गर्मी होगी
हुजूर बता रहे हैं कि याद रखो, बादिरू बिल अमाली फितनन कक्तायल लैलिल मुस्लिम, अपने ईमान और आमाल की मेहनत कर लो इससे पहले कि वो ज़माना आए जबकि फितनों की बारिश होगी अंधेरी रात की तरह। और उस वक्त क्या होगा? आपने फरमाया युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह को आदमी मोमिन होगा और शाम तक काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा और सुबह तक काफिर हो जाएगा। यबीउ दीनहु बिअरज़ मिनद दुनिया, वो अपने दीन को कौड़ियों के मोल बेच देगा। बिअरज़ मिनद दुनिया, ज़रा सी पैसों की लालच में, ज़रा से माल की लालच में अपने दीन को बेच देगा। क्या बताऊँ, मेरी तो वाकई समझ में नहीं आता, गुस्ताखी माफ़, हम क्यों इतने बेखबर हैं? मुझे तो समझ में नहीं आता, ये कोई अज़ाब है अल्लाह का हमारे ऊपर? हम में से अक्सर लोग अपनी लड़कियों को कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में भेजते हैं और बिल्कुल ख़बर नहीं लेते कि हमारी लड़की वहाँ से साइंस पढ़ रही है या वहाँ फहाशी पढ़ रही है, हमारी लड़की वहाँ से मैथमेटिक्स और फिज़िक्स पढ़ रही है या वहाँ से कुफ्र सीख रही है, बिल्कुल बेखबर है। जब कोई कहता है कि भाई अपनी लड़कियों को पर्दा कराओ, बेहया बनाओ, बेपर्दा मत रखो, तो ये मौलाना लोग पता नहीं क्या पुराने ज़माने की बातें करते हैं, क्या पुराने ज़माने की बातें, ज़माना बदल गया, ज़माना बदल गया, तो रसूलुल्लाह बदल गए, अल्लाह बदल गया, कुरान बदल गया, इस्लाम बदल गया, क्या बदल गया? ये कहिए कि हम बदल गए, ज़माने को मत कहिए कि ज़माना बदल गया, झूठ है कि ये ज़माना बदल गया, कहिए कि हम बदल गए, हम मुनाफिक हो गए, हमने ईमान को, जन्नत को मामूली चीज़ समझा, हमने जहन्नम को मामूली चीज़ समझाई। हज़ारों लाखों लड़कियां, जो लड़कियां घर से बुरका पहन के निकलती हैं, कभी आप फॉलो कीजिए अपनी बेटी को, जो लड़की बुरका पहन के निकलती है उसको, बाप को कह रहा हूं मैं, उसके भाई से कह रहा हूं, कभी देखिए कि क्या वो बुरका घर से बाहर कितनी दूर तक रहता है और उसके बाद वो बुरका लपेट कर पर्स में जाता है और उसके बाद क्या होता है, कितनी बेखबर है उम्मत मुस्लिमा। मैं चंद दिनों पहले शायद जब हाज़िर हुआ था यहाँ तो ये बात कह चुका था, मैं फिर दोहराता हूँ और हो सकता है कि मैंने ना कहा हो क्योंकि मैं हज़ारों जगह ये बातें कह रहा हूँ। आरएसएस ने एक बहुत बड़ी टीम तैयार की है जो अपने हिंदू नौजवानों को 3 या 6 महीने की ट्रेनिंग देते हैं, उर्दू ज़बान बेहतरीन लखनवी ज़बान सिखाते हैं, तशरीफ़ रखिए, कैसे मिजाज हैं, क्या हाल है, खैरियत है, आपकी दुआएं हैं, ये अल्फाज सिखाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह, माशाअल्लाह, इन्ना लिल्लाह, ये सब सिखाते हैं और अपने नौजवान लड़कों को ये सिखा कर कहते हैं अब तो मुस्लिम लड़कियों को फंसाओ। और ये भी कहते हैं कि एक लड़का अगर किसी मुस्लिम लड़की को उसने मुर्तद कर लिया तो 2.5 लाख का चेक तो उसी वक्त मिलेगा, ज़ाती मकान उसके नाम का हम देंगे और जॉब देंगे, 3 चीज़ें देंगे। बेरोज़गारी के इस दौर में जिसमें कि कोई जॉब मिल ही नहीं रहा हमारे नौजवानों को, वो नौजवान, वही गैर मुस्लिम नौजवान सोचते हैं कि भाई दोनों हाथ में लड्डू हैं, हम तो एक लड़की को अपना भी लेंगे, उसको अधर्म भी बना देंगे और फिर 2.5 लाख का चेक भी मिलेगा, ज़ाती मकान भी मिलेगा और उसके बाद जॉब भी मिलेगा, कितना सस्ता सौदा है। किसी हिंदू लड़की के साथ अगर शादी करना हो तो मुसीबत है, वो तिलक और वो जहेज और वो रस्में और वो मसाइल, इतनी मुसीबत है, यहाँ तो हमको मुफ्त में लड़की मिल रही है बल्कि लड़की के बदले पता नहीं क्या क्या मिल रहा है। इस मुहिम पर लग गए हैं करोड़ों नौजवान लेकिन हम सो रहे हैं। अल्लाह जाने कौन सा कोड़ा हमें चाहिए अल्लाह का, कौन सा दुर्रा चाहिए, कौन सा तमाचा चाहिए, कौन सा अजाब चाहिए हमारे जागने के लिए। मैंने आयत पढ़ी थी, ये जो इस वक्त का मसला गुनाहों का नहीं है, इस वक्त का असल मसला इर्तिदाद का है।
हमारा ईमान छीनने के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स के फंड एलोकेट किए गए हैं। इन पैसों का सिर्फ एक इस्तेमाल है, मुसलमानों की जान और माल लूटना, ये बहुत छोटा काम है। अब जो काम है वो ये कि ईमान छीनो इनसे, डराओ धमकाओ भी, लालच भी दो। डराना धमकाना भी अपने पिछले एक हफ्ते में खूब सुन लिया, और लालच देने की बात अगर न सुना हो और कानों में रुई ठूसी हुई हो तो आज तो मैं कम से कम आपको बता रहा हूँ, अब तो जाग जाओ। अपने बच्चों और बच्चियों को कहाँ पढ़वाना है और कहाँ नहीं पढ़वाना अभी भी समझ में नहीं आएगा। अकबर इलाहाबादी जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे, उन्होंने शेर कहा था। वो कोई मौलाना नहीं थे, वो कोई हाजी साहब और हाफिज़ कुरान नहीं थे, अंग्रेज़ों के ज़माने में हाई कोर्ट के जज थे। उन्होंने ये शेर कहा था, यूं कत्ल से वो बच्चों के बदनाम न होता, यूं कत्ल से वो बच्चों के बदनाम न होता, अफसोस कि फिरौन को कॉलेज की न सूझी। खाली वो कॉलेज भेज देता बस ख़त्म, वो तो कत्ल हो ही जाते हैं। अपने इदारे कायम करना, अपने इदारों में अपने बच्चों और बच्चियों को पढ़वाना, इस्लामी तहजीब के साथ। मैं बिल्कुल नहीं कहता कि अपना पढ़वाएं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि इस तरह पढ़वाना कि उनकी इज्जत भी लूटे, उनका ईमान भी छीने। इस तरह पढ़वाने से बढ़कर कोई पागलपन दुनिया में नहीं। इससे बेहतर यह है कि मेरी बेटी बिल्कुल अनपढ़ रहे, जिसको जिसको लगता हो कि ये गलत जुमला है, भुगतेगा इंशाल्लाह। हमें कुछ खबर नहीं कि हमारे चारों तरफ क्या हो रहा है। इन खबरों को मीडिया हाईलाइट कभी नहीं करेगा, सवाल ही नहीं पैदा होता। उसको अक्वामे मुत्तहिदा में अपने आप को सेकुलर दिखाना है, कैसे वो हाईलाइट कर देगा। कुरान मजीद की आयत लर्जा देने वाली आयत है, जो मैंने पहले पढ़ी थी, वमन यर्तदी मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुवा काफिर। तुम में से जो अपने दीन से मुर्तद हो जाएगा और उसकी मौत कुफ्र की हालत में आएगी, फौलाएक हबितत अमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा, चाहे जितनी नेकियां उसने की होंगी, खूब कंबल बांटे होंगे सर्दियों में, खूब बेवाओं यतीमों को पैसा बांटा होगा, जो कुछ भी किया होगा सब बर्बाद हो जाएगा। दुनिया और आखिरत दोनों जगह कोई भी उसको बरकत और सवाब नहीं मिलेगा। वउलाएक असहाबुन्नार हुम फीहा खालिदून, और ये लोग जहन्नमी हैं और हमेशा हमेशा उसमें जहन्नम में रहेंगे। कुरान में भी शक है हमको, कुरान भी किसी मौलाना की बात है, कुरान भी किसी मौलवी की बात है। असल में हम इनकार करना चाहते हैं अल्लाह की बात का, लेकिन हिम्मत नहीं होती तो मौलवी के नाम पर अल्लाह के नाम का इनकार करते हैं, अल्लाह की बात का इनकार करते हैं। अल्लाह को कहने की हिम्मत नहीं, निकाह टूट जाएगा, बीवी मैके वापस चली जाएगी। ये क़यामत से पहले, बल्कि इस्लाम के गलबे से पहले, हक के गलबे से पहले, मैं ये बात पिछले 2-3 साल से कह रहा हूँ, हक के गलबे से पहले अल्लाह की तरफ से एक प्रोसेस शुरू किया जाता है कि तमाम वो लोग जो अंदर से मोमिन नहीं हैं, वो चाहे टोपी कुर्ता कुछ भी पहनते हों, अंदर से मोमिन नहीं हैं, यकीन अल्लाह की ज़ात पर, कुरान की हक्कानियत पर, इस्लाम की सदाकत पर, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की मोहब्बत उनके दिलों में नहीं उतरी है, अल्लाह ऐसे तमाम लोगों को, चाहे वो कई अरब की तादाद में हों, मुसलमानों के अंदर से निकाल कर मुर्तद बनाकर अलग कर देंगे। यह हमेशा हुआ है, पहले भी हुआ है, और ये प्रोसेस शुरू हो चुका है। यही डरने की बात है। बिल्कुल कसम खा के कहता हूँ, सैकड़ों आयतों का खुलासा पेश कर रहा हूँ, अल्लाह कान पकड़ के निकाल देंगे उस शख्स को जो अंदर से कुछ और बाहर से कुछ होगा। आखिर में थोड़े से लोग पक्के अहले ईमान रहेंगे, उनके ज़रिए से इस्लाम का झंडा लहराएगा, उनके ज़रिए से हक का गलबा होगा। ये सब हदीसों में आया है, ये सब कुरान मजीद की 20 आयतों में है। लियमीज़ अल्लाहुल खबीसा मिन अत्तय्यिब वयजअल अल खबीसा बअदहु अला बअद फयरकुमहु जमीअ। कहीं फरमाया वलियमहिसु अल्लाहु अल्लज़ीना आमनु वयमहक़ुल काफिरीन। छटाई का अमल शुरू हो चुका है, बहुत तेज़ रफ्तारी से शुरू हो चुका है। खुदा जाने मेरे घर का कौन सा फर्द कब मुर्तद हो जाए,
आपके घर का कौन सा फर्ज कब मुर्तद हो जाए, तीन हज करने वाला इंसान कब मुर्तद हो जाए। अभी कल मुझे किसी ने वीडियो मैसेज भेजा है, एक हाफिज कुरान की बेटी मुर्तद हो गई। उत्तराखंड से मेरे पास मैसेज आया कि खुद एक वो लड़की जो खुद हाफिज कुरान थी वो मुर्तद हो गई। कुछ खबर नहीं हुई, अजीब गरीब किस्म की गफलत है हम पर, खुदा जाने कौन सा नशा पे आया हमने। अभी 2 रुपए खो जाएं तो नींद उड़ जाती है, अभी कोई सौदा महंगा मिल जाए 5 रुपए तो हालत ख़राब हो जाती है, खाना नहीं खाया जाता और ईमान छिन रहा है, डाके पड़ रहे हैं ईमान पर। क्या मुंह दिखाएंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह को क़यामत में? क्या होगा जिस दिन की मीज़ान लगेगी, आमाल तोले जाएंगे, जिस दिन हकीकत बाहर आएगी, उस वक्त क्या होगा? उस वक्त ये होगा कि खुदूहु फ़ग़ल्लू सुम्मल जहीम सल्लू, पकड़ो इसको, जकड़ लो इसको, जंजीरों में जकड़ कर जहन्नम में फेंक दो इसको। वो कहेगा मेरा नाम तो ज़ैनुल आबिदीन था, मेरा नाम तो मोहम्मद सज्जाद था। नाम से क्या होता है भाई? अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में इरशाद फरमाया, कैफ यहदिल्लाहु कौमन कफरू बाद ईमानिहिम व शहिदु अन रसूल हक, कैसे अल्लाह ताला ऐसे लोगों को सही रास्ता दिखाएगा जिनका जो ईमान लाने के बाद काफिर हो गए। व शहीदु अन रसूल हक, और उन्होंने गवाही दी थी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह नबी बरहक हैं, और मजातुल बयनात, और उन तक खुदा की वाज़े रहनुमाइयाँ और निशानियाँ भी आई थीं, कैसे इनको हिदायत देगा? इसलिए कि अल्लाह का कानून क्या है, वल्लाहु ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, अपने ऊपर जुल्म करने वालों को अल्लाह ताला कभी हिदायत नहीं देगा। अल्लाह ताला हमें होश के नाखून लेने की तौफीक दे। इस इर्तिदाद का रास्ता हमारे स्कूलों और कॉलेजों यूनिवर्सिटियों से खुला है, या आपको चाहे जितनी बुरी लगे बात, मैं वो मौलवी नहीं हूँ जो अपने गांव से नहीं निकला, मैंने ऑक्सफोर्ड में तकरीरें की, कैम्ब्रिज में तकरीरें की, मैंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो अमेरिका का सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है उसमें 7 लेक्चर्स मेरे हुए, मैंने अक़वामे मुत्तहिदा में खिताब किया है। मैं उस तरह का मौलवी नहीं हूँ जिस तरह का आप समझते हैं, और मैं कसम खा के कहता हूँ अगर आपने अपने बच्चियों की और बच्चों की तालीम और तरबियत सही इदारों में न की, और उनके ईमान की फ़िक्र न की, और उनकी निगरानी न की, तो आपके घरों में खुदा जाने क्या क्या होने वाला है। मैंने आज अपनी ज़िम्मेदारी इस मस्जिद के एतबार से बिल्कुल अदा कर दी, अब मैं आप सबको आपकी नस्लों को अल्लाह के हवाले करता हूँ। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक, नशहदु अल ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद सलातन तुंजीना बिहा من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات في الحياة وبعد الممات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت
نستغفرک و نتوب الیک. اللہ ہم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں. اللہ ہماری غفلتوں ہمارے گناہوں ہماری نافرمانیوں کے نتیجے میں اب تک تو جان جا رہی تھی, مال لٹ رہے تھے, دکانیں جلائی جا رہی تھیں, اللہ اب تو ایمان پر ڈاکے پڑ رہے ہیں. اپنے کرم سے اللہ اللہ پوری امت کی ایمان کو بچا لیجئے, اللہ پوری امت کو غفلت سے نکال لیجئے. اللہ بالخصوص ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں اللہ یہ زیادہ سمجھدار نہیں, پختہ ذہن نہیں, غلط ماحول کالجوں کا یونیورسٹیوں کا, کوئی ایمانی تربیت بھی ہم ان کی نہیں کرتے. اللہ ہمارے جرم کی سزا ان کو مت دیجئے, اللہ ہمارے جرم کی سزا ان کو مت دیجئے. اللہ ہمیں بھی معاف کیجئے, ان کو بھی معاف کیجئے. اللہ ان کو بھی واپس لے آئیے جو چلے گئے. اللہ اللہ جنت گئی جہنم میں فیصلے ہو گئے. اللہ آپ تو فیصلے بدل سکتے ہیں, آپ دلوں کو پلٹ سکتے ہیں. اللہ آپ دلوں کو پلٹ سکتے ہیں. اللہ اللہ اپنے کرم سے اللہ وہ عرب کا ایک بہادر جو محمد رسول اللہ کو جان سے مار دینے کے لیے گھر سے نکلا تھا اور منٹوں میں آپ نے اس کے دل کو بدل دیا اور وہ حاضر ہو کر گھٹنے کے بل بیٹھ کر کہنے لگا, جب حضور نے پوچھا ابن خطاب کیوں آئے ہو تو انہوں نے کہا میں کلمہ پڑھنے آیا ہوں. صحابہ کرام نے اتنا زوردار نعرے تکبیر بلند کیا کہ پورے مکی کی وادیاں گونج اٹھیں اور پھر آپ نے ان کو کلمہ پڑھوایا. اور پھر وہی عمر کیا بنے, ایسے بنے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہونے والا ہوتا تو یہی عمر کو نبوت ملتی. اللہ آپ اس طرح بدلتے ہیں, پستیوں سے بلندیوں تک اس طرح پہنچاتے ہیں. اللہ ہماری غفلت کی وجہ سے جو ہزاروں لاکھوں اللہ ہماری بچیاں اللہ ہمارے نوجوان لڑکے اللہ کفر کی گود میں چلے گئے, اللہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ اس میں ہماری کوتاہی کو بڑا دخل ہے. اے اللہ ان کو واپس بھیج دیجئے, اللہ ان کو واپس بھیج دیجئے, اللہ ان کو واپس بھیج دیجئے. اور اے اللہ ہم سب کو آج سے اپنی بچیوں اور بچوں کو اللہ ایمان سکھانے کی فکر عطا فرما دیجئے. ہم ان کو لے لے کر درس قرآن کے حلقوں میں جائیں, ہم ان کو لے لے کر علماء اور صالحین کے پاس جائیں, بزرگوں سے ان کے لیے دعا کروائیں, خود بھی دعا کریں. اللہ اللہ ہماری غفلت سے ہم کو چھٹکارا دلا دیجئے, اللہ ہماری جان چھڑا دیجئے. اس غفلت سے اللہ ہم کو دو دو پیسے کی فکر ہوتی ہے مگر اپنی اولاد کی جنت کی فکر نہیں ہوتی. اے رب کریم اپنے کرم سے ہم سب کی اولادوں کو, اولادوں کی اولادوں کو اور قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کو, پورے خاندانوں کو ایمان پر قائم رکھیے اور ایمان کی حقیقت عطا فرما دیجئے, ایمان کی مٹھاس چکھا دیجئے, ایمان کی لذت چکھا دیجئے. اور اللہ کفر کی اللہ برائی دلوں میں اتار دیجئے. اے اللہ وہ دین اللہ جو توحید سکھاتا ہے, اللہ جو کیا سکھاتا ہے, اللہ اس دین کو چھوڑ کر لوگ ایسے دین کی طرف جائیں جس میں جہالت ہے, توہم پرستی ہے, اللہ بالکل جہالت ہے. اللہ اپنے کرم سے ایسی گمراہی سے اپنے محبوب کی امت کو بچا لیجئے. جب یہ خبریں آپ کے محبوب کو پہنچتی ہوں گی تو آپ پر کیا گزرتی ہوگی, اللہ آپ پر کیا گزرتی ہوگی کہ میری امت اب ستا رہی ہے, کیا مجھے ابو جہل نے کم ستایا تھا, کیا مجھے ابو لہب نے کم ستایا تھا, اب میری امت مجھ پر درود پڑھنے والے اللہ اللہ وہ مجھ پر وہ میرے سینے پہ بلم بھونک رہے ہیں, مجھے خنجر بھونک رہے ہیں, مجھے قبر میں بھی آرام سے نہیں رہنے دیتے. اے رب کریم ہم بڑے مجرم ہیں, ہم بڑے مجرم ہیں. آج جمعے میں آپ کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں, اللہ ان سب کی طرف سے بھی معافی مانگتے ہیں, اللہ پوری امت کی طرف سے معافی مانگتے ہیں. اللہ ہمیں کوتاہیوں کو معاف فرما اور اب ہر ایک کو اپنے اولاد کی جس طرح صحت کی فکر ہوتی ہے, تعلیم کی فکر ہوتی ہے, اس سے زیادہ اپنے اولاد کو ایمان کی اور اسلام کی اپنے اولاد کی فکر عطا فرما. اللہ ان کو ڈھونڈے کون سی ایسی مجلسیں ہیں جہاں میں اپنے بچوں کو لے کر جاؤں, اپنی بچیوں کو لے کر جاؤں.
अपने घरवालियों को लेकर जाऊं ताकि उनके कानों में भी तो कुछ आवाज़ पड़े। अल्लाह हमारी मस्जिदों में अल्लाह पर्दे के पूरे एहतियात के साथ मस्तूरात की आमद को शुरू करवा दीजिए। हमारी बच्चियां भी तो मस्जिदों में आएँ, हमारी औरतें तो मस्जिदों में आएँ। उन बिचारियों के तो कान में कुछ पड़ता ही नहीं, कुछ मर्दों के कान में तो पड़ भी जाता है लेकिन औरतों और बच्चियों के कान में तो पड़ता ही नहीं, सिवाय कुफ्र गुमराही की बातों के, सिवाय फिल्मी गानों के उनके कान में कुछ नहीं पड़ता। ए रब्बे करीम, संजीदगी के साथ हर मस्जिद के जिम्मेदारों को इस बारे में गौर करने की तौफीक अता फरमा, फैसले करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, जुमे का वास्ता देते हैं, जुमे के दिन आपकी रहमत ज़्यादा मुतवज्जे होती है। ए अल्लाह, हम आपको जुमे का वास्ता देते हैं, जो कुछ मांगा है वो भी अता कर दीजिए और जो नहीं मांग सके अल्लाह वो सब भी अता कर दीजिए। अल्लाह अपने करम से जब तक आप हमको ज़िंदा रखें, हम में से एक एक को ईमान के साथ ज़िंदा रखिएगा, नेक आमाल की तौफीक के साथ ज़िंदा रखिएगा, सेहत आफियत और इज़्ज़त के साथ ज़िंदा रखिएगा, बहादुरी और जुरत के साथ ज़िंदा रखिएगा। और ए अल्लाह, जब आप अपने पास बुलाने का फ़ैसला करें, वक्त मौजूद आ जाए तो आसान मौत देकर ईमान कामिल पर अपने पास बुलाइएगा और महज अपने करम से अल्लाह बिला हिसाब किताब मगफिरत का परवाना हाथ में देकर जन्नत में दाखिल कर दीजिएगा। अगर आपने हिसाब लिया तो ज़िंदगी का हिसाब तो बहुत दूर की बात है, आपकी कसम हम एक घंटे का भी हिसाब न दे पाएंगे, एक सुबह और एक शाम का भी हिसाब न दे पाएंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यिदना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।